जगन्नाथ जी भगवान शिव से खेती क्यों करा रहे हैं और माँ पार्वती भगवान शिव को क्यों डांट रही हैं? कैलाश पर्वत पर एक दिन भगवान शंकर ध्यान से उठे ही थे कि सामने माँ पार्वती खड़ी थी। कमर पर हाथ, चेहरे पर वही भाव जिसे देखकर समझ आ जाए कि आज सवाल जरूर होंगे। पार्वती बोली, स्वामी, आप तो बड़े आराम से बैठे रहते हो। सुबह से शाम तक बस ध्यान ध्यान और ध्यान। इधर घर में चूल्हा जलाना, पानी भरना, बच्चों को देखना, सब मैं ही कर रही हूँ। आप कभी ये भी सोचते हो कि घर कैसे चलेगा? भगवान शंकर मुस्कुरा दिए, बोले, अरे देवी, भांग और भस्म में भी गुजारा हो जाता है। पार्वती तुरंत बोली, मुझे भांग नहीं, अनाज चाहिए। बच्चों को भस्म नहीं, रोटी चाहिए। भोलेनाथ थोड़ा सकपका गए, बोले, तो बताओ क्या करूं? पार्वती बोली, कुछ भी करो, लेकिन इस बार खाली हाथ मत आना। खेती कर लो, कुछ काम कर लो। भगवान शंकर ने तुरंत हामी भर दी। तभी नंदी पास आया और बोला, प्रभु, पुरी वाले जगन्नाथ बड़े चतुर हैं। शंकर जी हंस पड़े, बोले, जो होगा देखा जाएगा। और फिर नंदी के साथ निकल पड़े सीधे जगन्नाथ की नगरी की ओर। वृंदावन पहुँचते ही भगवान शंकर ने डमरू बजाया। डमरू की आवाज गली गली घूम गई। उधर जगन्नाथ घर में बैठे माखन खा रहे थे। आवाज सुनी तो बोले, लगता है आज कोई खास मेहमान आया है। दरवाजा खोला तो सामने भोलेनाथ खड़े थे। जगन्नाथ तुरंत हाथ जोड़कर बोले, अरे भोलेनाथ, आप खुद आए, मुझे बुला लेते, मैं ही चला आता। शंकर जी बोले, अरे छोड़ो ये सब, एक काम से आया हूँ। जगन्नाथ मुस्कुरा दिए, काम? बताइए, आज क्या लीला है? शंकर जी बोले, पार्वती ने कहा है कुछ कमा कर लाओ, तो सोचा तुम्हारे खेत में खेती कर लूं। जगन्नाथ आंखें मटकाकर बोले, अरे वाह, हमारे खेत में भगवान खेती करेंगे, इससे अच्छा क्या होगा? फिर हंसते हुए बोले, बस एक शर्त है। शंकर जी बोले, जो कहना है कहो। जगन्नाथ बोले, खेती में जो भी आप कहोगे मैं वही बोलूंगा, लेकिन ऊपर की फसल मेरी। भोलेनाथ बोले, ठीक है, मंजूर। जगन्नाथ मन ही मन हंसे और बोले, तो फिर आलू बोइए। भोलेनाथ खुश होकर नंदी के साथ खेत में लग गए, जैसे बरसों से यही काम करते आए हों। भोलेनाथ ने नंदी को आगे लगाया और खुद हल पकड़ लिया। खेत में उतरते ही बोले, अरे नंदी, लगता है ये काम ध्यान से ज्यादा मेहनत वाला है। नंदी मन ही मन मुस्कुराया। भगवान शंकर पूरे मन से खेत जोतने लगे, कभी धूप, कभी मिट्टी, कभी पसीना, लेकिन